गांव के स्कूल के पीछे एक बड़ा आम का पेड़ था। दोपहर की छुट्टी में वही उनकी पसंदीदा जगह बन गया। वह किताब लेकर बैठती और वह पेड़ की छाल पर नाम उकेरने की कोशिश करता। गर्मी की हवा में कच्चे आमों की खुशबू रहती। वह कहती, जब आम पकेंगे तब सब समझ आ जाएगा। वह मुस्कुरा कर जवाब देता, तब तक ये पेड़ हमारी बात संभालेगा। साल बीत गए। वह शहर चली गई। वह वहीं रह गया। पेड़ आज भी खड़ा है, शांत, मजबूत और हर गिरते आम के साथ उनकी कहानी दोहराता हुआ।